का वक्त है और सभी यहाँ पे बैठ के बातें कर रहे हैं। माँ दीदी लोग कहाँ रह गई? वो लोग तो बोली थी कि बस पहुँचने ही वाले हैं। हाँ बेटा, वो लोग आते ही होंगे, रास्ते में ही होंगे। और यहाँ पे शांति और निकिता रास्ते में है। अरे चलो, बहुत देर हो गई है, माँ हमारा इंतजार करती होंगी। हाँ हाँ चलो। और यहाँ पे ये लोग पहुँच जाते हैं। अरे देखो, माँ लोग हमारी बारे में बात कर रहे हैं। चलो। अरे माँ देखो, दीदी आ गई। अरे कैसी हो रोही? मैं ठीक हूँ दीदी, आप लोग कैसे हो? मुझे आप लोगों की बहुत याद आ रही थी। अरे अब तो हम लोग आ ही गए हैं, अब लोग सब मिलके बातें करेंगे। हाँ दीदी, अब तो बहुत मज़ा आएगा मुझे, आप लोग आ गए हो। हाँ हाँ बेटा, मुझे भी तुम लोगों की बहुत याद आ रही थी। अरे माँ, हमें भी आपकी बहुत याद आती थी। और यहाँ पे टॉमी भी देख के लोगों को पहचान लेता है और निकिता की गोदी में आकर बैठ जाता है। अरे टॉमी। और माँ, भाभी कहाँ है? हाँ माँ, मैं भी पूछने वाली थी, भाभी कहाँ है? अरे वो रसोई घर में ही होगी, मैं उसे बुलाती हूँ। राधा, अरे ओ राधा, कहाँ हो तुम? अरे लगता माँ जी ने मुझे बुलाया। जी माँ जी, आ रही हूँ। अरे दीदी, आप लोग आ गए? हमें आए तो बहुत देर हो गया, पता नहीं आप कहाँ थी। अरे वो मैं रसोई घर में कुछ काम कर रही थी। अच्छा, वो आप लोग आ गए, मुझे आप लोगों की बहुत याद आ रही थी। हाँ भाभी, हम लोगों को भी आपकी बहुत याद आ रही थी, इसलिए आपसे मिलने चले आए। ठीक तो क्या कि आप मिलने चले आए, हम लोग बैठ के ढेर सारी बातें करेंगे। हाँ भाभी, बहुत मज़ा आएगा। चलो आप लोग बातें करो, मैं आप लोगों के लिए कुछ बना कर लाती हूँ और झाड़ू भी लगा लूँगी वैसे। और यहाँ पे सब बहुत खुश हैं और सब भी बातें कर रहे हैं। चलो मैं इन लोगों के लिए नाश्ता मंगवा देती हूँ। ऐसे घर में होगा ही, मैं भीतर जाकर देखती हूँ, कुछ तो होगा ही। हाँ चलो, ये बिस्किट्स तो है, मैं इन लोगों के लिए चाय बना देती हूँ। यहाँ पर सभी बैठकर नाश्ता करने लगते हैं। माँ, भैया कहाँ हैं? अरे वो खेत में होगा, आता ही होगा। और यहाँ पे किशन भी आ जाता है। अरे तुम लोग आ गई, अब आएगा ना घर में मजा। हाँ भैया, हम लोग आ गए। अरे मैं तो पशुओं को पानी देना ही भूल गई। चलो जल्दी से उन लोगों को पानी दे देती हूँ। अरे राधा, क्या तुमने अभी तक पानी नहीं पिलाया है पशुओं को? जब से देख रहा हूँ चारा ही खा रहे हैं लोग। हाँ जी, बस जा ही रही हूँ, बाल्टी लेने आई थी यहाँ पे पानी की। हाँ ठीक है, जल्दी दे दो, इतनी गर्मी है, इन्हें बहुत प्यास लगी होगी। चलो अब शाम भी होने वाली है, चलकर झाड़ू लगा लेती हूँ। और यहाँ पे राधा झाड़ू लगाने लगती है। ये तो देखा आप लोगों ने गाँव का रहन सहन। अब चलते हैं शहर की तरफ। ये है शहर। शहर से लोग तो बाजार से सामान खरीद कर जा रहे हैं और रास्ते में लावारिस पशु भूख के मारे खड़े हैं और इन्हें बहुत कस की प्यास लगी है। और इन्हें यहाँ देखने वाला कोई भी नहीं है। हमें कोई पानी दे दो, हमें बहुत जोरों की भूख लगी है। ये लोगों को क्या हो गया? पहले तो ये हमें बहुत अच्छे से रखा करते थे। जानते नहीं, ये शहर है, शहर में हमारी कोई देखभाल नहीं होती। गांव के पशु को जाकर देखो,
और यहाँ पे एक बकरी प्यास के मारे मर जाती है। मुझे कोई पानी दे दो, पानी दे दो। और धीरे धीरे सारे जानवर मर जाते हैं। और ये है हमारा गांव, जहाँ पे पशुओं के लिए हर वक्त चारा और पानी मौजूद रहता है। ये है गांव के लोग।